दोस्तों देखिए हम लोग अभी कोलकाता के एरोप्लेन के अंदर बैठ चुके हैं, जो कि पटना हम लोग आएंगे और आप मेरे साथ बने हुए रहिए। और इस सारा कुछ हम लोग पा रहे हैं स्मार्ट ओरिएंट एपीएल के तहत ये सारा कुछ हम लोग पा रहे हैं। लोग बेगूसराय से बिलोंग करते हैं। ये देखिए हमारे साथ विकास है तो फर्स्ट टाइम है, सेकेंड बार हम लोग आ रहे हैं। दीघा से इंजॉयमेंट करते हुए हम लोग आए पटना के। दोस्तों कभी ज़िंदगी में सोचे नहीं थे, लेकिन इस जगह पे आप आए टू स्मार्ट में। ओके और दोस्तों ऐसे लगा बार दोस्तों पहली बार मैं चला हूँ एरोप्लेन में, वो भी स्मार्ट ओरिएंट से। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद तो बहुत खुशी मिली, बहुत खुशी। पहली बार जिंदगी में मेरे खानदान से किसी ने चला तो मैं लड़का हूँ। दोस्तों बहुत खुशी हुई। आगे गाड़ी में रखा रहते हैं। दोस्त हम लोग यहाँ से रवाना होंगे और आप लोग मेरे साथ बने रहिए। बस एक ही आप लोग भी जन्म लीजिए। अगर आप लोग भी चाहते हैं इस तरह से इंजॉय मस्ती करें, इस तरह से आप लोग भी आगे बढ़ना चाहते हैं अगर आइए विश्वास स्कूल से ट्रेनिंग करिए और आगे बढ़िए। क्योंकि देखिए पैसा कोई खास बड़ी चीज़ नहीं, पैसा जैसा आता है उधर से बट एक आदमी की चीज़ नहीं सबसे बड़ी बात होती है। ठीक है, हम लोग एक छोटा सा ग्राउंड से ग्राउंड का अलग है, एक छोटा सा लेकिन अगले टाइम से जा रहे हैं। बट एक ही वो चीज़ है।